दोस्तों मेरे पास एक सीलिंग फैन है, बहुत ही बढ़िया कंपनी का है, एंकर का। दोस्तों इसमें प्रॉब्लम क्या है आप लोगों को दिखाता हूँ। आप लोगों के फैन में ये प्रॉब्लम जरूर आया होगा, तो चलिए इसको फटाफट हम सीरीज में लगा के देखेंगे। ये हमारा सीरीज लाइट ग्लो हो रहा है, आप देख रहे हैं फैन हमारा चल रहा है। फैन हमारा दोस्तों बहुत ही आराम से चल रहा है, चलने में कोई दिक्कत नहीं है। बस इसमें दिक्कत क्या आ रही है, माइक लगा के आप लोगों को सुनाना चाहता हूँ कि इसमें प्रॉब्लम क्या आ रहा है। दोस्तों आप लोग समझ गए होंगे कि इसमें दिक्कत क्या है। ये चलता तो है दोस्तों, बहुत ही बढ़िया चल रहा है, और इसमें दिक्कत क्या आती है, जैसे ये 5 से 10 मिनट चलता है पूरी तरह से खट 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 करके आराम से रुक जाता है। फिर बंद करने के बाद फिर इसको स्टार्ट करो तो ये फिर 5-10 मिनट चलेगा, फिर उसके बाद खट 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 करने की आवाज़ आती है इसमें दोस्तों प्रॉब्लम क्या है मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ। फैन को दोस्तों हम कुछ इस प्रकार पकड़ेंगे, इसके शाफ्ट को इधर उधर करके हिला के देखेंगे और इसमें आवाज़ आएगा। आप लोगों को शायद सुनाई नहीं दे रहा है, मैं माइक को पास में लगाता हूँ। दोस्तों हम इधर उधर इसको हिला के देख रहे हैं, इसमें खट खट की आवाज़ आ रहा है। यही प्रॉब्लम है दोस्तों, चलने के बाद कुछ देर चलता है, चलने के बाद ये खट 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 कर करके बहुत ज़ोर ज़ोर से आवाज़ आता है और कभी कभी फंस के रुक भी जाता है। तो इसको हम खोलेंगे, खोल के आपको दिखाता हूँ कि इसमें दिक्कत क्या है। दोस्तों फैन खोलने के बाद अगर ऐसे ही आसानी से निकल जाता है, कमेंट में बताइए क्या दिक्कत हो सकता है। स्टार्टर को इस बेयरिंग में ऐसे डालेंगे, अगर आसानी से घुस जाता है इसमें दोस्तों, तो हमारा शाफ्ट जो है बिल्कुल आराम से घुस जाता है और फिर आराम से ये निकल भी जाएगा। तो दोस्तों ये बिल्कुल आराम से इसमें घुस जाता है। इसके लिए हम क्या करेंगे, हमारा शाफ्ट जो है ये कट गया है। ये सॉफ्ट जो है दोस्तों ये हमारा कट गया है। ये हमारा सॉफ्ट जो है दोस्तों कट गया है, इसी के वजह से ये अप डाउन नीचे ऊपर होता है तो आवाज़ करता है। तो इसको हम कैसे सही करेंगे दोस्तों, आइए बताता हूँ, वीडियो पूरा देखना। इसको चालू करके भी दिखाता हूँ प्रॉब्लम हमारा सॉल्व हुआ या नहीं हुआ। इसके सॉफ्ट में दोस्तों हम लगाएंगे टाका। टाका लगाने से क्या होगा, हमारा बेयरिंग जो है बेयरिंग को पकड़ के चलेगा। कांटे की मदद से इसमें टाका लगा सकते हैं, और ये नहीं है दोस्तों, आप देख सकते हैं इसमें मैंने छोटा छोटा टाका लगा दिया। टाका लगाने के बाद दोस्तों अब इसमें हम बिठा के देखेंगे क्या हमारा ये अभी भी वैसे ही बैठ रहा है आराम से। अब ये दोस्तों हम इसमें बिठा के देखते हैं। अब ये दोस्तों हमारा बिल्कुल इसमें टाइट बैठ रहा है। हमने दोस्तों इसको फाइनली रेडी कर लिया है। अब इसको हम लाइट में लगा के देखते हैं आवाज़ हमारा अभी भी कर रहा है या नहीं कर रहा है। माइक को इसके पास में लगाते हैं दोस्तों, आप लोगों को सुनाते हैं। आवाज़ हमारा ख़त्म हो गया। तो दोस्तों आप लोगों ने देखा कैसे ये खटपट का प्रॉब्लम कैसे सॉल्व हुआ। आप लोग कमेंट में ज़रूर बताना दोस्तों आप लोगों को कैसा लगा वीडियो। अगर अच्छा लगा हो तो दोस्तों लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय।